राधे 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 राधे। हाँ हाँ राधे। हाँ राधे राधे। हाँ राधे। हाँ हाँ रानी रानी। हेलो फ्रेंड्स, देखिए ये मेल है हमारा। हमने इसका नाम रखा है राधे। राधे ये मेल है। इसकी चोंच आप देख सकते हैं, बड़ी और नुकीली है, डार्क रेड कलर की है। और ये हमारी फीमेल है, इसका नाम हमने रानी रखा है। इसकी चोंच आप देख सकते हैं, लाइट ऑरेंज कलर की है, सर छोटा है। बच्चों की खास पहचान यही होती है, सर और चोंच उनकी खास पहचान है। फीमेल की होगी चोंच ऑरेंज कलर की, लाइट ऑरेंज कलर की, और मेल इसकी चोंच बड़ी और डार्क रेड कलर की होगी। राधे राधे राधे। हाँ।